बिलासपुर टीम के लिए हमारे क्षेत्रवासी इनामों को घोषणा कर रहे हैं। बेहतरीन और इस तरह अंक मिला बिलासपुर को 7 बिलासपुर 8 भिलाई। बिलासपुर की सर्विस रोशन छोटे पे खिला और इस तरह बिलासपुर को 9 बिलासपुर 8 भिलाई 9। सभी दर्शक बंधु शांति मुद्रा में देख रहे हैं। हम चाहेंगे दर्शक बंधु ताली बजाकर साथ में सुनिश्चित मेरे तरफ से बिलासपुर टीम को जीते तो बस बहुत सुंदर ब्लॉक मौका बिलासपुर के पास पाने के लिए और ये शायद बिलासपुर को फिर मिला एक खड़ खेला बाहर 9 बिलासपुर आगे हमारे तरफ सम्मान विष्णु साहब जी विष्णु चंद्रवंशी जी पहुंच चुके हैं। हमारे ग्राम पंचायत की ओर से आपका हार्दिक अभिनंदन है। बहुत सुंदर और फिर मेरा अंक बिलासपुर को सम्मानी जनपद उपाध्यक्ष पंडरिया जिनका सहयोग ग्राम पंचायत में हमेशा रहता है। इन्होंने घूमने से हमारे ग्राम में पहुंचे हैं, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। दोनों टीम के बीच घमासान और इस तरह अंक मिला भिलाई को 11 तक। विष्णु चंद्रवंशी जी हमारे क्षेत्र नेता है, इनका सहयोग हमेशा ग्राम में रहता है। आपका हमारे लिए सौभाग्य की बात है। इस तरह भिलाई को 12 10। एम्पायर का डिसीजन मान्य बहुत बेहतरीन। इस तरह बिलासपुर को 11-12। बोलने का अधिकार सभी को है, लेकिन एम्पायर का डिसीजन मान्य नहीं होगा। सभी खिलाड़ियों को बोलने का अधिकार है, लेकिन एम्पायर का डिसीजन स्वयं मान्य होगा। बिलासपुर की सर्विस खुश हो गए ऐसे में देखने के लिए। और ये मौका बिलासपुर के पास है और भी अच्छी शॉट बेहतरीन ब्लॉक कितनी अच्छी शॉट कितनी अच्छी ब्लॉक। 13 भिलाई 11 बिलासपुर। कितने समय नंबर कहा जाएगा इसका कोई अंदाजा नहीं है। ऐसे खिलाड़ी हमारे इस मैच में प्रदर्शन कर रहे हैं। 13-11 और इस तरह 14-12 करे मतलब 14-12 मस्त ले बे और फिर मेरा बिलासपुर को दिया 13-14। कहाँ हो गया यार तुमला 13 बिलासपुर 14 भिलाई। शानदार और इस तरह विष्णु चंद्रवंशी की हमारे सेट ये तरह से कोई भी टीम लगातार 2 बार सर्विस लेगा, सर्विस में नंबर मिलेगा तो उसको 1100 रुपए का नगद पुरस्कार। बहुत सुंदर बिलासपुर को फिर अंक मिला 14-15। एक अंक के लिए 14-15। बहुत अच्छे बहुत बेहतरीन मौका बिलासपुर के पास, लेकिन ये मौका भिलाई को मिला। अब देखते हैं भिलाई के खिलाड़ी के बाद इस तरह अंक मिला भिलाई को।
तरह से प्रत्येक अटैक पर 500 रुपए का नगद पुरस्कार, जो भी खिलाड़ी पे मारेगा तो 500 रुपए का नगद पुरस्कार। इस तरह अंक मिला फिर भिलाई को 17 भिलाई 14 बिलासपुर। बिलासपुर को अंक मिला 15 बहुत ही घमासा। हमारे विधायक वर्ग हमारे पास है, इससे ज्यादा खुशी और नहीं हो सकते। सोलह 18 मौका बिलासपुर के पास अपना अंक बढ़ाने के लिए, और आनंद के द्वारा बहुत अच्छा आउट और अंक मिला बिलासपुर को। इस तरह अंक मिला बिलासपुर को फिर 18-18 बराबर। सभी दर्शक कोई भिलाई के पक्ष में, कोई बिलासपुर के पक्ष में, सभी लोग आनंद उठा रहे हैं। ऐसा मित्र मैच कभी कभी देखने को मिलता है, ऐसा मित्र और इस तरह अंक मिला बिलासपुर को 19-19 बराबर। 19-19 बराबर। प्रदीप गोस्वामी के द्वारा प्रत्येक अटैक पर 500 रुपए का इनाम। उसको 500 रुपए इनाम। अटैक मारिए बिलासपुर भिलाई की खिलाड़ियों को, फिर हम लोग भिलाई को 20, 21, 19, 21 भिलाई 19 बिलासपुर। और इस तरह 20, 21 और फिर 22, 20 हमारे उपाध्यक्ष बता रहे हैं, अगर किसी 22 भिलाई 20 बिलासपुर बहुत ही घमासा मौका। थोड़ा पार हो जा भाई, पार हो जा। भिलाई 23 बहुत सुंदर और बिलासपुर को मिला 21, 23 21 बिलासपुर 23 भिलाई। पवन चंद्रवंशी के द्वारा संदीप चंद्रवंशी दोनों के द्वारा 500 रुपये अटैक पर कोई मार ही नहीं रहा भाई। सवेरे से चल रहा अटैक का इनाम हमारे ग्राम में, इनाम देने वाले की तो अच्छा है लेकिन मारने वाले की कमी है भी। और इस अंक मिला 24 लास्ट पॉइंट। कैप्टन लास्ट पॉइंट 24-21 लास्ट पॉइंट। 22 अभी भी मौका है बिलासपुर के पास वापसी करने के लिए, और एक सुंदर साथ की जरूरत है भिलाई को। भिलाई के पास मौका है अटैक मारने के लिए। 23-24
पहले सेट में विजय